तो दोस्तों यह चौक अपडेट, अब ये डंगा बन चुका है और ये अब यहाँ पर ये क्या कहते हैं कि वो डंगा बन जाएगा यहाँ तक। ये वाला डंगा यहाँ पर अटैच हो जाएगा और यहाँ पर काम चल ही रहा है। और यहाँ से क्या कहते हैं, ये यहाँ से हो चुका है पक्का। और यहाँ पर एक गवर्नमेंट पार्किंग बनेगी। गवर्नमेंट पार्किंग के लिए देखो, यहाँ पर गवर्नमेंट पार्किंग बनी नहीं है तो यहाँ पर 15 गाड़ी ऐसी खड़ी हो चुकी है। और चलो अच्छी बात है कि ये पक्का हो चुका है। यहाँ से पहले जैसा आपने देखा था वीडियो में कैसा था। तो ऐसी अपडेट के लिए मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड नेवर मिस एन अपडेट फ्रॉम लाइफ ऑफ गुप्ता जी 11।